हेयर फॉल बहुत सी वजूहत से होता है, विटामिन डी डेफिशिएंसी हो गई, आपके अगर आयरन लेवल्स कम हैं, अगर ख्वातीन में हार्मोन्स का प्रॉब्लम होता है, इवन इन मेन टेस्टोस्टेरोन लेवल्स जिनके हाई होते हैं उनमें हेयर फॉल होता है, जिसको हम मेल पैटर्न बॉल्डनेस भी बोलते हैं फिर, या मेल पैटर्न एलोपेशिया बोलते हैं। और हम यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर अस्मा कुरैशी है एंड आई एम एन एस्थेटिक डर्मेटोलॉजिस्ट। I did my MBBS from SMC Karachi, Sindh Medical College, and then I went to UK to do my specialization. वहाँ से मैंने अपना मास्टर्स करने के बाद I did a lot of trainings in aesthetic courses, and since then I'm a certified aesthetic practitioner. I've been practicing for the past 12 years now. My clinic is in Clifton. It's by the name of Transform Clinic. Clifton Block 2 mein hai, and yahan pe meri daily clinic hoti hai Monday to Saturday 10 a.m. till during the pandemic it's till 3 p.m. I also do OPDs in Mamji Hospital on Wednesday and Saturday 8 p.m. till 10 p.m. As an aesthetic dermatologist, I deal with a lot of patients जो चाहते हैं कि उनकी skin बेहतर लगे, वो दिखने में बेहतर लगे. So उसमें मेरे पास acne scar treatments, facial hair removal, इसके अलावा जो है आपका facial rejuvenation, skin rejuvenation, anti-aging treatments, ये ज़्यादा चलता है. So I deal with a lot of lasers, fillers, botox, pigmentation issues, acne scar treatments में मेरा ज़्यादा है. Acne and acne scar treatments is my forte basically, along with anti-aging treatments. See, eczema is a dry skin condition and ये extreme of weather में बिगड़ता है, extreme सर्दी हो या extreme गर्मी हो. इसके अलावा extreme, again, when extreme temperatures हैं तो extreme hot water and extreme cold water will only make it worse. Then there are triggers that people have. अगेन ड्राई वेदर है, बहुत हॉट वाटर या बहुत कोल्ड वाटर है, देन देर कुड बी सर्टन थिंग्स दैट पीपल कम इन कॉन्टैक्ट विद. फॉर एग्जाम्पल, निकल से एलर्जी हो जाती है लोगों को, उधर एक्जिमा ट्रिगर हो जाता है. यूजली इट्स इन किड्स बाय बर्थ और विद अ पीरियड ऑफ टाइम विद एज एंड एज दे ग्रो ओल्डर इट कैन गेट बेटर. द बेस्ट थिंग यू कैन डू फॉर दिस इज moisturize your skin, don't use perfumed soaps and lotions, or ideal time to moisturize your skin is right after bath. So ye agar hum basic cheezein kar le to we can, you know, deal with eczema in a much much better way. Forehead acne ke liye normally main patients se hamesha ye poochti hu ki aapko dandruff hoti hai ki nahi, kyunki zyada tar acne jo forehead pe ho rahi hai dandruff ki wajah se hoti hai. So if we can treat the dandruff and we can automatically treat the acne. और उसके लिए हम different एंटी dandruff shampoos देते हैं. अगर किसी की बहुत ज़्यादा, for example, scalp psoriasis है, जिससे उनकी जो है dry skin की छिलके गिरते हैं उनके forehead पे, तो उसके लिए हम specific treatment देते हैं. उसमें topical steroids आ जाते हैं, उसके अंदर different tar shampoos आ जाते हैं. There are lots of things that you can give your patient according to how their scalp is at that point in time. Okay, since there are different skin types, normal, dry, oily and combination, mostly these are the four basic types. Normal skin mein basically they have the perfect kind of skin. ना बहुत dry होती है, ना बहुत oily होती है, हर weather में ठीक रहती है. Basic चीज़ें जो मैं अपने patients से कहती हूँ आपने करनी है in all these four skin types is use a face wash, a sunblock and a moisturizer. These three things are mandatory. फिर आप अगर oily skin की तरफ आते हैं, because they're acne prone also, use a face wash with salicylic acid in it. For example, we have Wash Off Face Wash, we have B&B Acne Free Face Wash. These are very nice ones. ये आप use कर लें. Use a sunblock that's mineral based या that's gel based, वो लोगों को बहुत suit करता है. Even in oily skin, आपको moisturizer use करने की ज़रूरत होती है. So use a gel based or a water based moisturizer. बहुत ज़्यादा thick ना हो, creamy ना हो, वो आप use करें. Have less
सोडाज एंड शुगरी स्टफ, ऑयली फ्राइड फूड का इस्तेमाल कम करें. मेरा हमेशा हर बार जब भी मैं किसी एक्नी ट्रीटमेंट के ऊपर बात करती हूँ तो आई ऑलवेज मेक श्योर टू एम्फसाइज ऑन द पॉइंट दैट हैव एटलीस्ट 10 ग्लासेज ऑफ वाटर. इट मेक्स अ बिग डिफरेंस. ड्राई स्किन में यू नीड टू मॉइस्चराइज योर स्किन हैविली. यूज़ क्रीम्स, इमोलियंस जहाँ आपको ज़रूरत हो, एंड यूज़ परफ्यूम फ्री सोप्स. बहुत ज़्यादा स्क्रबिंग, हार्श चीज़ें अपने स्किन पे यूज़ ना करें. कॉम्बिनेशन स्किन टाइप इज़ द मोस्ट ट्रिकीएस्ट ऑफ देम ऑल, बिकॉज टी जोन उनका ऑयली होता है एंड बाकी रेस्ट ऑफ द फेस टेंड्स टू बी ड्राई. तो इन लोगों में हर चीज़ सूट नहीं करती, हर फेस वॉश सूट नहीं करता. ऑलवेज यूज समथिंग विथ अ वेरी नॉर्मल पीएच लेवल. फॉर एग्जांपल फेस वॉशेस ऐसे हों जो आपके स्किन पीएच के करीब हों. बहुत ज़्यादा फोमी ना यूज़ करें एंड आई थिंक योर स्किन वुड बी परफेक्टली फाइन. सनब्लॉक इज़ मैंडेटरी. फॉर एग्जांपल टू ऑफ माय मोस्ट फेवरेट सनब्लॉक्स आर ग्लोसन 60 सनब्लॉक एंड सन ऑफ 70 SPF सनब्लॉक. इसके अलावा आजकल जो मैं एक और प्रिस्क्राइब करती हूँ, इट्स BNB का इक्लिप्स 60. वेरी नाइस सनब्लॉक्स. इक्लिप्स वाला जो है आप ड्राई स्किन वाले यूज़ कर सकते हैं. ग्लोसन 60 ऑयली स्किन वालों के लिए बेस्ट रहता है एंड सन ऑफ कैन बी यूज ऑन ऑल स्किन टाइप्स. पहले मैं हेयर फॉल के ऊपर बात करूँगी. टैन हेयर फॉल में यू हैव टू फर्स्ट अंडरस्टैंड वॉट इज़ योर अंडरलाइंग कॉज फॉर इट. अब हेयर फॉल बहुत सी वजूहत से होता है. विटामिन डी डेफिशिएंसी हो गई, आपके अगर आयरन लेवल्स कम हैं, अगर ख्वातीन में हार्मोन्स का प्रॉब्लम होता है, इवन इन मेन टेस्टोस्टेरोन लेवल्स जिनके हाई होते हैं उनमें हेयर फॉल होता है, जिसको हम मेल पैटर्न बॉल्डनेस भी बोलते हैं फिर, या मेल पैटर्न एलोपेशिया बोलते हैं. इसके अलावा जो है पोस्ट प्रेगनेंसी या पोस्ट कोई सीरियस डिजीज़, लोगों में 2-3 महीने के बाद जो है एक्सट्रीम हेयर फॉल होता है, जिसको हम टीलोजन एफ्लूवियम बोलते हैं. एंड सो दैट्स वन ऑफ द कॉजेज. लो लेवल्स ऑफ विटामिन B12 इज़ वन ऑफ द मोस्ट मेजर कॉजेज ऑफ हेयर फॉल. डैंड्रफ इज़ ऑल्सो अनदर कॉज ऑफ हेयर फॉल. सो अगर आपके डैंड्रफ है, हेयर फॉल हो रहा है, देन यू हैव टू यूज़ एंटी डैंड्रफ शैम्पूज. वन ऑफ द मोस्ट प्रिस्क्राइब थिंग दैट आई डू गिव इज अ कोनास शैम्पू डैंड्रफ के लिए. सोराइसिस में हम लोग मेगाटार शैम्पू देते हैं ताकि वो उसको कंट्रोल करे. सोराइसिस में भी अगेन पपड़ियाँ आपकी छिलके उतरते हैं सर पे से एंड लोगों के हेयर फॉल होता है उसकी वजह से. विटामिन B12 लेवल्स, जो लोग मीट का इनटेक नहीं रखते उनमें B12 लेवल्स अक्सर कम होता है, तो वी टेल देम टू हैव अ गुड डाइट, हैव ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, हैव मोर फिश एंड वाइट प्रोटीन, उससे बाल बहुत अच्छे हो जाते हैं. विटामिन ई का इस्तेमाल, कैप्सूल्स का इस्तेमाल भी हेयर को बहुत अच्छा कर देता है. बायोटिन वी गिव फॉर आर पेशेंट्स फॉर हेयर फॉल. इफ़ यू हैव हार्मोनल इश्यूज स्पेशली इन विमेन, फॉर एग्जांपल PCOS जिन ख़वातीन में होता है उनमें हेयर फॉल का अक्सर बेशतर कंप्लेन आती है, स्पेशली फ्रॉम द टेम्पल्स इधर से. सो उनको हम कहते हैं कि आप अपने हॉर्मोन्स चेक करें. इफ़ देयर इज़ अ वेट गेन इशू तो उसको आप रिड्यूस करें ताकि आपका हेयर फॉल में कमी आए. एंड यू विल हैव टू सी अ गायनेकोलॉजिस्ट और योर डर्मेटोलॉजिस्ट टू यू नो हु विल गाइड यू थ्रू द होल प्रोसेस. सो इट्स नॉट लाइक अ वन स्ट्रेट पाथ कि आपका हेयर फॉल ये कर लेंगे तो सब सही हो जाएगा. यू हैव टू नो द अंडरलाइंग कॉज. इंस्टेड ऑफ ट्रीटिंग 10 डिफरेंट थिंग्स, इट्स ऑलवेज बेस्ट कि आप रूट कॉज को ट्रीट करें एंड प्रॉब्लम सॉल्व करें अपनी. ब्रिटल नेल्स इज यूजली बिकॉज ऑफ आयरन डेफिशिएंसी और विटामिन डेफिशिएंसी. आयरन लेवल्स ठीक करें. अगर आपका हीमोग्लोबिन कम है, हैव आयरन कैप्सूल्स और फ्रूट्स रिच इन आयरन. इसके अलावा जो है आप विटामिन B12 अगेन एंड विटामिन डी ऑल्सो. दीज थ्री आर सो इम्पॉर्टेंट इन योर स्किन, हेयर, नेल्स की हेल्थ. ओके, दैट्स वन ऑफ माई मोस्ट फेवरेट टॉपिक्स, फेशियल हेयर. एंड ख़वातीन में, लड़कियों में टू हैव हेयर ग्रोथ इन एरियाज वेयर नॉर्मली मेन हैव हेयर इज़ नॉट नॉर्मल. तो वो ख़वातीन जिनके मुंह पे दाढ़ी के एरिया में बाल आते हैं वो नॉर्मल नहीं है. प्लीज़ उसके लिए आप हमेशा ये चेक करें कि आपकी हॉर्मोन्स ठीक हैं कि नहीं हैं. ठीक है, उसमें कुछ चीज़ें हैं जो आपको चेक करनी होती हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल आई आस्क माई पेशेंट्स इफ़ दे हैव रेगुलर पीरियड्स, अगर हेयर फॉल हो रहा है, वेट गेन हो रहा है,
फैमिली में डायबिटीज़ की हिस्ट्री है, इफ़ दे हैव एवर मिस्ड अ पीरियड एंड इफ़ दे हैव हेयर ग्रोथ ऑन देयर फेस. अच्छा, एक और चीज़ जो हम अक्सर नोट करते हैं इन पेशेंट्स में, गर्दन के पीछे पिगमेंटेशन आती है. दीज आर साइंस ऑफ इंसुलिन रेजिस्टेंस या पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम. इन सारी चीज़ों में जो भी, अगर आप मेजॉरिटी आप बोलें, चार से पाँच चीज़ें मेरी प्रॉब्लमेटिक हैं, देन गेट योर अंडरलाइंग हॉर्मोन्स चेक्ड. उसमें हम डिफरेंट हॉर्मोन्स चेक करवाते हैं. इट कैन बी इंसुलिन, थायरॉयड, FSH, LH, prolactin, testosterone, free androgen index. These are some of the tests that we get done. Please get them done and then you go about your treatment. If you need to do, if you have insulin resistance, agar aapka insulin hormone badha hua hai, which means aapki body hormone banati hai, lekin usko istemal nahi karti aapke daily body activities ke liye. So you will gain weight, आपको sugar cravings होंगी, आपको हर थोड़ी देर में even if you are full भूख बहुत लगेगी, and obviously you will have weight gain. Treat these problems, see your dermatologist, see your gynecologist, and then go about a procedure. Then go for laser. Laser hair removal is one of the most effective methods. उससे बाल बहुत अच्छे कम हो जाते हैं, provided आप साथ साथ अपने hormone का भी treatment करा रहे हो. Apart from this, those ladies, elder ladies, जिनके face पे white hair आता है, white hair is not affected by laser. ऐसे patients को हम electrolysis के लिए guide करते हैं कि आप electrolysis करवाइए. So I think women should get into these treatments as soon as they know that they have a problem and get them treated as soon as possible. हमारे यहाँ majority खवातीन में या हमारे जो parents हैं, mothers हैं, उनमें देखा गया कि जब शादी होगी तब हम treat करवाएंगे. ये I think is a big mistake that women make. Treat उसी वक्त कराना शुरू करें जैसे ही problem पता चले, क्योंकि बाद के लिए फिर PCOS की वजह से infertility issues होते हैं, बच्चा पैदा करने में issues होते हैं, weight बहुत ज़्यादा gain हो जाता है, then you go towards diabetic issues. So weight gain is a root evil of a lot of other problems. I always emphasize to my patients कि आप इसको पहले treat कीजिए और फिर take everything from there. Facial hair removal से ना कोई, a lot of patients have this concern के laser कराने से cancer तो नहीं होगा, हमारे hormones में कोई problem नहीं आएगा. ऐसी कोई बात नहीं है, these are just myths. And ना cancer causing है, ना ये आपके periods में कोई दखल करता है, ना उसमें कोई hindrance करता है. So it's a very safe procedure, आपकी skin भी ख़राब नहीं होती, in fact it becomes better. So please go for it very confidently and you will see result. Always go to a practitioner who has had experience to do it and you will see amazing results. हम YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें. अभी मरहम ऐप डाउनलोड करें और किसी भी मसले के लिए 2000 से ज्यादा स्पेशलिस्ट डॉक्टर से ऑनलाइन ऑडियो या वीडियो कॉल के जरिए बात करें.